हेलो दोस्तों, टेक्निकल एमआई चैनल में आपका स्वागत है। तो इस वीडियो के अंदर बात करेंगे कि अगर आपके आईफोन में इनकमिंग कॉल आने पे कोई भी रिंग नहीं बज रही है तो उस प्रॉब्लम को आप फिक्स कैसे कर सकते हैं। तो इसको फिक्स करने के लिए आपको सबसे पहले 3 चीज़ें अपने फ़ोन में चेक करनी है। पहली चीज़ तो ये है कि आपको अपने फ़ोन में ये पता लगाना है कि आपका फ़ोन साइलेंट मोड पे है कि नहीं है। एग्जाम्पल के तौर पर आप देख सकते हैं मेरा फ़ोन जो है म्यूट मोड पे है, तो इसको मैं अनम्यूट कर लेता हूँ। और उसके बाद आपको जाना है कंट्रोल सेंटर पे। दूसरी जो चीज़ आपको चेक करनी है वो ये है कि आपका जो फोकस मोड है वो इनेबल है कि नहीं है। तो मेरे पास इनेबल है तो उसको मैं डिसेबल करता हूँ। और तीसरी सेटिंग्स के लिए जाना है आपको अपने आईफोन की मेन सेटिंग्स पे, और इसके बाद आपको साउंड्स एंड हैप्टिक्स वाले ऑप्शन पर जाना है। और दोस्तों, जैसा कि फर्स्ट में आप देख सकते हैं यहाँ पर रिंगटोन की जो वॉल्यूम है वो बिल्कुल ज़ीरो है। तो सबसे पहले इसको हाई कर लेना है, इसके बाद आपको साउंड सुनने के लिए भी मिलेगी। और दोस्तों, इन 3 चीज़ों को चेक करने के बाद अगर आपके आईफोन में इनकमिंग कॉल पे रिंग ना होने की प्रॉब्लम थी तो वो प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगी। अगर आपको फिर भी ये प्रॉब्लम देखने के लिए मिलती है तो एक मर्तबा अपने आईफोन को रीस्टार्ट कर लीजिए या फिर अपने आईफोन का हार्डवेयर चेकअप करवा लीजिए।